देश और दुनिया की तमाम खबरों से रूबरू रहने के लिए बने रहिए खबर समय जगत के साथ। एक सप्ताह से इंद्रदेव मेहरबान हुए बावड़ी नालों में जलस्तर बढ़ा। सावन बीतने को आया तब जाकर लगी बारिश की जड़ी। डोंगर गांव में 5 घंटा जोरदार बारिश, कभी हल्की तो कभी झमाझम, सड़कों पर बहा पानी। डोंगर गांव सहित श्रीपतपुरा, बरईगांव, गुराड़िया, किशनपुरा, पीपलियाखेड़ा, बालाजी, साल्याखेड़ी में सावन माह के अंतिम दिनों में देखने को मिल रही बारिश की जड़ी। क्षेत्र में एक सप्ताह से इंद्रदेव जमकर मेहरबान हो रहे हैं। इसी क्रम में बारिश की झड़ी गुरुवार को भी सुबह 5 बजे से 10 बजे तक 5 घंटा तक कभी झमाझम तो कभी हल्की बारिश हुई, जिससे सड़कों व बाजारों में पानी बह निकला। इस कारण स्कूली बच्चों को विद्यालय पहुंचने में परेशानियों का सामना करना पड़ा। इसी के साथ लोगों की घरों की छतें भी टपकने लगी। वहीं अच्छी बारिश के चलते किसानों के खेतों में भी पानी भरने से खेत लबालब दिखे। इसी के साथ गांव के आसपास के कुएं बावड़ियों में भी जल स्तर धीरे धीरे बढ़ने लगा है। इस तरह सुबह 10:30 बजे के बाद से ही पूरे दिन रिमझिम बारिश का दौर शुरू हो गया है। देश और दुनिया की तमाम खबरों से रूबरू रहने के लिए बने रहिए खबर समय जगत के साथ।